यार आज हम खेल रहे हैं फ्री फायर। अपने अगले वीडियो में देखा होगा कि हम लोग सीएस के अंदर गोल्ड 2-1 पे पहुंच गए थे। तब अपन को उसके अंदर तक भी जाने का बैटल रॉयल के अंदर भी तो ये सब थोड़ा कर लेते हैं। ओह स्टार्ट भी हो गया बैटल। तो चलिए शुरू करते हैं जल्दी। Where's the food? The girl. अपन है ना देखते हैं हमारे पास स्टार्ट हो चुका है बीआर रैंक। मार ये स्विच पे तो बिल्कुल नहीं उतरेगा, सोचिए ना ऊपर उतरते हैं। यार बुया करने का ही है बीआर के अंदर अपन को। तो हमारा पता नहीं ऑनर स्कोर का तो बहुत दिक्कत आ रही है सीएस के अंदर। वापस हमारा ऑनर स्कोर वो हो गया 85 ही हो गया डायरेक्ट ऑनर स्कोर। फोर ग्रिप सब पहले लूट लेते हैं भाई। भाई 8x स्कोप वाली गन मिल गई। बस और तो कुछ नहीं है, अच्छी लूट मिल चुकी है। अब रेडी हम खेलने के लिए। मुझे लड़ाइयाँ चल रही है, तो सीख के लूटेंगे अपन। तो कोई तो आ रहा है। मार दिया यार, मैं पता नहीं क्यों मर जाता हूँ बार बार। अभी वापस रिवाइव हो गया अपना। कहाँ उतरे थे? ये रहा, सोचना ऊपर ही उतर ना। वो ग्लू वॉल दिख जाएगी मुझे, पता चल जाएगा। हाँ वो उतर थे अपन उस ग्लू वॉल के पास। शेट लड़ाई हो रही है। शेट नहीं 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 हेड एक गया। नहीं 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 मार मत यार, मार मत यार। कैसे मारा मैं? अरे अंकल सो चुके हैं। खाली सिल्वर 3 के लिए 2 मोर हिट चाहिए थे, तो पता नहीं कैसे मर गया मैं। हट, ग्लू गन भी वॉल भी लगा दी मैंने, पता नहीं दो पे कौन कैसे मार रहा है। तो अभी अपन वापस नई लॉबी के अंदर आ चुके हैं। एग्जिट। भाई मेरे को ये बंडल चाहिए। हाँ बिहार खेलना है तो क्या खेलना? फिलहाल तो बिहार ही खेलते हैं। battle royale
गाय के सारे गिल्ड है। फिल्टर हाँ अधर स्टार्ट हो चुका है हमारा बीआर। फिर से एक बार Free Fire in. That certainly is no breeze. Where's the वॉल्यूम phone? कम कर लेते हैं। Girl. भागो भागो। मेरे कैरेक्टर कूदते हैं तो मैंने नया लगा के रखा है, उसको मैं कूदता हुआ दिखता है। मैं कूद ही नहीं पाया। फिर से 16 में मैच हो रही है। नहीं यार नहीं, घटिया मैप 1 नंबर का मेरा। ऊपर जाते हैं रैंडम कहीं पर भी, अच्छी जगह पे। चल डाइव मार। अरे मेरे चश्मे। हाँ, बस भागो। भागो भागो। VSS के मिल गई भाई। मैं तो कह रहा हूँ लेट जाते हैं। बस अब इधर बैठ जाता है। मैं अपने चश्मे साफ कर लूँ थोड़े, क्योंकि देखना भी तो चाहिए ना अच्छे से एकदम। चलो आओ भाई की मजा, थोड़ी ब्राइटनेस कर लेते हैं फोन में। शिट, कोई तो आया है। कोई तो आया है। 2 आया है। कोई तो 2 लोग आए हैं। इधर से देखना पड़ेगा कौन आया है। इधर बता तो रहा था कि कोई है इधर। आजा यार, कोई है भी नहीं। वो रहा, वो भाग रहा है। 99 का डैमेज। वो उधर है। बस इधर आ जा यार तू। दोनों तो चल जाते हैं। कहाँ पर है? मैं का तो बता रहे कि उधर ही है। भाई तू है कहाँ? अरे मार पड़ी मार पड़ी मार पड़ी मार पड़ी। कैसे मारा कैसे मारा कैसे मारा कैसे मारा? चाइनीज का वुड पैकर थी। जाओ उधर तो वहीं उधर के। थर्टी 3 लोग अलाइव है अभी भी। मेरे सामने ही अभी वो लूट आया है। क्या नसीब है।
पहले बंदूक ले लेते। सुपरमैन भाई स्कार। बेटा अब आओ तुम लोग, तुमको तो मैं चटाऊ दूर। 27 बस कौन सी गन है? एक और यानी बैकपैक का है। बैकपैक में स्लाइड करके हटा देते हैं, फायरबॉल से हटा देते हैं बस। ग्रोजा एक्स मिल गई भाई। जल्दी हो जा, जल्दी हो जा। एक काम करते हैं, बैकपैक में से निकाल देते हैं AWM। चलो भाई मैं रेडी हूँ अब। मेरे सामने कोई है। इधर ही मैंने भी किसी को तो देखा था। उधर है, उधर है, उधर है। भाई कहाँ? भाई आम क्यों नहीं? अरे शिट यार, इतना भयंकर डैमेज दिया फिर भी मैं हार गया। हट, इसको तो आम मिल गई। हाँ यार, सिल्वर पर ही तो आया हूँ। क्यों नहीं खेला जाता मेरे से? थोड़ी प्रैक्टिस करके आते हैं ट्रेनिंग में जाकर। ट्रेनिंग में से आते हैं अपन। क्राफ्टलैंड स्नाइपर में नहीं जाते हैं, इसमें जाते हैं। सोलो प्ले कन्फर्म 97, 98, 99, 100। मैच मेकिंग 7 हो गई। मैच स्टार्ट। ब्लू वॉल चैलेंज गन फाइट है। 7 मिनट है। 4v4 होगा। मजा आएगा ताकि हमारे थोड़ा हाथ बैठ जाए। Free Fire 4 वर्सेस 4। राउंड स्टार्ट हो चुका है। भाई हेल्प कर, हेल्प कर। अरे भाई वो उधर कहाँ जा रहे हैं? अरे अरे रिवाइव दे पागल। तेरी टीम का हूँ मैं पागल। रिवाइव दे, तेरी टीम का बंदा हूँ मैं। मार दिया गधा। बंदूक का बहुत तक नहीं है इसके पास। छी थू। अब ग्रेनेड है सबके पास। इधर किसने ग्रेनेड फोड़ दिया?
यानी मैंने बंदूक ली और मेरे को उड़ा दिया। भाई हमारे पास दी नहीं खाली। भाई हेल्प करना। अरे यार मर गया। 2 राउंड डिफीटेड हो गए हम लोग। 4 का ऑब्जेक्टिव है, खाली 2 और चाहिए। लैंड माइन है। छी फिर से मार दिया। भाई साहब ये कर क्या रहा है? भाई छी यार। भाई सबके पास भी बड़े बड़े टकले हैं भाई। कितने बड़े टकले हैं। भाई यार हेड मारने में मजा आएगी अब तो। कितना अजीब सा लग रहा है ना कार्टून। भाई हेल्प कर, तू तो मेरी टीम का बंदा है। हैं? तो फिर से इधर ही अटक गया है। हट भाई तू कुछ करेगा? भाई तू कर क्या रहा है? इसको तो बैन ही कर डाला मैंने तो। और हम हार चुके हैं। एक झापट मानो ना इस ब्लेज वाले को तो। हट गधेड़ा जैसा खेलता है 1 नंबर का। वापिस बैठ खेले गए हम लोग ना। इस बार क्या खेले? ओल्ड पिक खेलते हैं रामांगन। जल्दी हो। 1999 100 सोलो प्लेयर। मैं ओ भाई आते ही चालू। Free Fire India. भाई कौन सी? अबे यार मार दिया मार दिया मार दिया मार दिया। भाई हेल्प। अबे यार मार दिया। ओ भाई विक्ट्री। अच्छा उनमें कल 2 ही है।
हो क्या रहा है ये मेरे साथ आज? वापस विक्ट्री हो गए। 5 का ऑब्जेक्टिव है। ये हो रहा है। भाई वापस से विक्ट्री हो गए हम लोग। Still on cooldown. 500 HP। ओ भाई, यानी अब तो मजा ही मजा आएगा। First blood. मैं यार मजा नहीं आ रहा है यार। स्क्वाड है पूरी। भैया ग्रेविटी नहीं है। Head there. Head there. भाई मैंने मार डाला। That's right. Think you विक्ट्री। can take me? You can't. लॉबी। अब ट्रेनिंग में करते थोड़ा थोड़ा। वापस खेलते हैं। स्पेशल एयर ड्रॉप क्या मिला एयर ड्रॉप में से? जल्दी मिल। अरे यार ओल्ड पिक रामादन। Free Fire India is भाई स्क्वाड भी स्क्वाड। भाई दोनों साथ में डाउन है। enemy spot. Enemy spot. रिवाइव दे यार इसको। Thanks. First सुपर blood. मैड यूज कर लेता हूँ। Resources here. भाई दम है तो सामने। वाह मार Help दिया। me. मार दे तो भी। एक गया। कैसे मारा? भाई हैकर है। भाई मैं तो रिपोर्ट सेंड कर रहा हूँ और बैंड करा रहा हूँ इनको। Thanks. सॉरी गाइस। जल्दी कर जल्दी। Help me.
रिवाइव देते। Help me! भाई 1v स्क्वाड है, 1v स्क्वाड। मर गए, डिफीट हो गए। ये हमरा अरे यार किसी का फोन आ रहा है भाई। ये हो क्या गया? Help me! First blood. Good job. मार डाला। 3v0 हो चुका यार, फिर से नहीं हारना है। ये हो रहा है तो लड़ाई है चल रही बहुत भयंकर वाली। Help me! मार डाला, ओ मार डाला, ओ 0 ग्रेविटी। मैं इधर ही खड़ा हूँ, जब तक कोई आएगा नहीं तब तक। अरे भाई बचा लो, बचाओ बचाओ, अरे पागलो बचा लो। हाँ मेरे को ही मार डाला भाई। 2-3 की एचपी की भाई, 1 की एचपी से बचाइए। बस जोन इतनी ही है। मार डाला फिर से यार।
तो चलिए गाइस, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। बाय बाय। नया तो सब्सक्राइब कर देना, हो तो अभी सब्सक्राइब। बाय बाय। सारी